अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय अनदर व्लॉग। कैसे हैं आप सब लोग? सुबह उठ के मैं जल्दी उठ गई थी। आज तो मैं सोचा चले जल्दी उठ के जैसे ही वर्कआउट फिनिश कर लेते हैं, वरना भी पूरा दिन अगर मैं वर्कआउट नहीं करती हूँ तो बहुत ज़्यादा देर हो जाती है। और सुबह उठ के सबसे पहले मैं उठने 1.25 घंटे पहले वर्कआउट किया है, जो कि बस मैं ट्रेडमिल पर वॉक करती हूँ, वेरी फास्ट वॉकिंग। और आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा मुझे पसीने आ जाते हैं। मैं ऊपर से जो है थोड़े से स्वेटर वगैरह पहन लेती हूँ ताकि उससे जो है अच्छे से और स्वेटिंग हो जाए, क्योंकि स्वेटिंग करना मेरे लिए बहुत ही मुश्किल होता है। और आ गई थी, फिर मैं रायन भी उठ गए थे, तो मैंने कहा चलिए बिस्तर वगैरह उठा लेते हैं। पहले सबसे पहले मैंने शावर किया है बिकॉज़ आई वाज़ सो स्टिंकी सो स्वेटिंग की वज़ह से काफ़ी स्टिंकी हो जाती हूँ। वर्कआउट करने के बाद जो है फिर मैं शावर ले लेती हूँ। फिर मैंने बच्चों को कहा था कि हम जो है पैनकेक्स का नाश्ता करेंगे, तो बस मैंने तो कहा था कि चलिए वही करते हैं। पहले मैंने कहा कमरा वगैरह थोड़ा सेट कर देती हूँ। सुबह उठने के बाद अगर नहीं सेट करो तो फिर पूरा दिन ऐसे ही तरह से गुज़र जाता है। तो मेरी कोशिश होती है कि सबसे पहले कमरा वगैरह साफ कर लूँ, उसके बाद ही नीचे जाऊँ। नीचे आके आप देख सकते हैं क्या हालत हो रही है हमारे बैकयार्ड की। आज तो 2 दिन से बहुत ही ज़्यादा स्नो हो रही थी और आज शुक्र है जाके थोड़ी बंद हुई है। और आप देख सकते हैं पूरा बैकयार्ड नहीं तो मुझे साफ नहीं, और टेम्परेचर इतना डाउन हो गया था कि सारी जो है स्नो आइस बन गई थी। फ्रंट तो मुझसे जितना हो सका था मैंने कर लिया था, लेकिन फिर मैंने अपने हस्बैंड को बोला कि भई आप ही आके साफ करो, क्योंकि मुझसे तो ये साफ नहीं होगा। फिर जब वो घर पर आए हैं तो उन्होंने ही सारा कुछ साफ करा है। और आप देख सकते हैं ये औरतों को तो काम है नहीं, ऑब्वियसली सारा तो इन्होंने ही करना होता है। फ्रंट से जितना हो सका था मैंने कर लिया था, क्योंकि मुझे गाड़ी वगैरह की थोड़ी बहुत करनी थी, वरना बहुत ज़्यादा फँस जाती है गाड़ियाँ। और यहाँ पर बस मैं जो है घर के पैनकेक्स बना रही थी। पैनकेक्स का पाउडर जो है आपको पता है मिल रहा होता है ऑटोमेटिक, उसके अंदर आपको सिर्फ पानी डालना होता है। तो ये वही थे, मैंने पैनकेक्स में डाल दिए थे सिर्फ पानी, और ऊपर से ये अच्छे से मैं यूज़ कर रही हूँ आइसक्रीम स्कूपर, जो कि बहुत ईज़िली उससे बहुत अच्छे और गोल-गोल से आपके जो है पैनकेक्स बन जाते हैं मज़ेदार से। साथ में ही मैंने जो है स्क्रैम्बल्ड एग्स बना रही थी, उसके साथ ही मैं हैश ब्राउन बना रही थी, क्योंकि बच्चियों को स्क्रैम्बल्ड एग्स और हैश ब्राउन भी काफ़ी पसंद है। शीज़ा को इतने पैनकेक्स नहीं पसंद है, उन्होंने अंडे और हैश ब्राउन खा लिए थे, पैनकेक्स छोड़ दिए थे। और पढ़ली को सारी चीज़ें पसंद है, तो माशाल्लाह उन्होंने सब कुछ खा लिया था। और मुझे भी सारी चीज़ें बहुत ही पसंद है, इवन तो मैं डाइट कर रही हूँ। तो मैंने कहा कभी-कभार चलो पैनकेक्स खा लेते हैं, क्योंकि एग्स तो मैं हमेशा खा रही होती हूँ, आपको पता है डाइट में एग्स आर द बेस्ट। तो पैनकेक्स भी फिर मैंने खा ली, तो मैंने कहा चलिए कोई बात नहीं आज खा लेते हैं, कोई बात नहीं, वर्कआउट तो अच्छा खासा कर ही लिया है मैंने और एडजस्ट हो जाएगा। एनीवेज़ ये था मेरा आज का व्लॉग। अब हम लोग एन्जॉय करेंगे हमारा ब्रेकफास्ट। अगर अभी तक आपने अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ प्लीज़ डू सब्सक्राइब टू माय चैनल। मैं फेसबुक पर, टिकटॉक पर, इंस्टाग्राम और यूट्यूब पर हर जगह मैं अपने व्लॉग्स वगैरह लगाती रहती हूँ, तो प्लीज़ आप मुझे हर जगह फॉलो कर सकते हैं। टिकटॉक पर, फेसबुक पर, हर जगह। और यूट्यूब पर भी ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। रियली रियली अप्रिशिएट इट। मैं काफ़ी सालों से जो है व्लॉग्स बनाती रहती हूँ, लेकिन कभी भी जो है कहीं पे भी मोनेटाइज़ नहीं हुआ है आज तक मेरा, तो प्लीज़ मेरी हेल्प कर दें मोनेटाइज़ करने में। माशाल्लाह से ब्रेकफास्ट जो है बहुत ही मज़े का बना था। मैं एक्चुअली एक्सरसाइज करने के साथ-साथ जो है इंटरमिटेंट फास्टिंग भी करती हूँ, तो 12-1 बजे से पहले मैं कुछ नहीं खाती, और 6 बजे से पहले मेरी कोशिश होती है कि सारा खाना वगैरह खा लूँ। उसके बाद जो है फिर नाश्ता करने के बाद जो है फिर मैंने सफाई वगैरह शुरू करी। उससे पहले मैंने जाके अपने बाल स्ट्रेट कर लिए थे, उसके बाद जो है मैंने कहा चलो अब सफाई करते हैं, थोड़ा खाना हज़म करते हैं। तो बस इसके बाद जो है मैंने बच्ची को बोला था कि मेरी हेल्प कर दो, और बस मैं झाड़ू वगैरह लगा रही थी। उसके बाद फिर मैंने मॉप किया था, फिर वैक्यूम किया था। तो ये था मेरा आज का व्लॉग। और अभी से इतनी ज़्यादा स्नो पड़ गई है तो कहीं जाने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता, बिकॉज़ इट वाज़ लाइक सो मच स्नो, सो स्लिपरी। अगर इस तरह से आप ड्राइव भी नहीं कर सकते, क्योंकि गाड़ियाँ जो है बहुत ज़्यादा स्लिप हो रही होती हैं और बहुत ज़्यादा ही क्या कहते हैं एक्सीडेंट्स हो रहे होते हैं गाड़ी के। तो इन हालात में जो है घर से बाहर भी निकला नहीं जा सकता। इसी वजह से वो कहते हैं कि स्टॉर्म है, नॉट जस्ट स्नोफॉल। जब स्नोफॉल होता है तो बंदा जा सकता है, लेकिन जब स्नो स्टॉर्म आ रहे होते हैं तो फिर आप घर में बैठ सकते हैं, आप घर में बाहर नहीं निकल सकते। तो इट्स लाइक रियली रियली टफ। और ऊपर से भी टेम्परेचर भी डाउन हो जाता है, तो बहुत ज़्यादा ही फ्रीजिंग हो जाती है। और जब टेम्परेचर और स्नो स्टॉर्म आता है और जब टेम्परेचर इतने ज़्यादा डाउन हो जाते हैं, तो बच्चों की भी स्कूल की छुट्टियाँ हो जाती हैं, क्योंकि बसेस वगैरह जो है नहीं चल रही होती, क्योंकि वो उनको डर लग रहा होता है कि खुदा ना खास्ता कहीं बच्चों का एक्सीडेंट वगैरह ना हो जाए। तो इस वजह से इस चीज़ का भी काफ़ी ख्याल रखना पड़ता है, क्योंकि काफ़ी बड़ी बसेस होती हैं और बच्चे छोटे होते हैं, तो उनसे संभला नहीं जाता। तो इस वजह से जो है स्लिपरी स्लाइडिंग की वजह से जो है बच्चों की छुट्टियाँ कर देते हैं। तो बच्चों की पूरे हफ्ते छुट्टी थी, और अब इंशाल्लाह देखिए अगले हफ्ते ही बच्चे जाएँगे। और आप देख सकते हैं कि बस बहुत ज़्यादा हालात के ख़राब थे, बस अल्लाह सबको अपने हिफ्ज़ अमान में रखे। और यहाँ पे बस मेरी सफाई हो चुकी थी। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ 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 सब्सक्राइब टू माय चैनल, और प्लीज़ सपोर्ट मी। एंड यस, यू कैन फॉलो मी ऑन इंस्टाग्राम, फेसबुक एंड टिकटॉक एज़ वेल। यहाँ पर बस मेरा काम ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गया था, और यहाँ पर बस मेरा बेटा जो है वहाँ पीछे चिल्ला रहा है। एनीवेज़ थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़।